हेल्दी मॉर्निंग। अगर आपको खांसी या जुकाम बार बार होता है और उसके लिए आप चाहते हैं कि आपको परमानेंट सॉल्यूशन मिले, तो आज हम आपको एक हेल्दी टिप देना चाहते हैं। 200 ml आप गरम एक पानी लीजिए ग्लास में और उसमें थोड़ा सा हल्दी और नमक डालिए और दिन में 4 बार गरारे कीजिए। और स्टीम इनहेलेशन, गरारे करने के तुरंत बाद स्टीम इनहेलेशन लीजिए और स्टीम के पानी में पत्ता गोभी के पत्ते उबाल कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपको खांसी जुकाम जीवन में कभी नहीं हो, तो आप प्यास में आकर जुड़ें, जिससे कि आपको परमानेंट सॉल्यूशन योग और प्राकृतिक चिकित्सा के द्वारा दिए जाएंगे और आपको सर्दी जुकाम से हमेशा के लिए छुटकारा मिल सकता है। धन्यवाद। स्टे हेल्दी।